दोस्तों मैं आज हमारे कॉपर को देने वाला हूँ चिकन लिवर, सॉरी ये मटन लिवर है यार। तो चलो भाई इसे देते हैं। चल कॉपर भैया आ जा यार। अभी ये ना अंदर जाके फिर से आएगा, इसे अभी स्मेल नहीं लगी। जैसे स्मेल आएगी ना दौड़ा चला आएगा ये। कॉपर आ जा भाई। आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया। और ये इसने कर दिया भाई साहब। तो